ये 15 प्रो मैक्स है, देखो 512 GB का है। पीछे का बैक ग्लास इसका पूरा चेंज करना पड़ता, हल्के फुल्के कैमरे के स्क्रीन पे भी स्क्रैचेस है। और बड़ा और एक प्रॉब्लम बोले तो ये है, राइट हैंड साइड में इसका ये ब्लैक पैच है यहाँ पे। और बैटरी हेल्थ इसकी 89 है, बैटरी हेल्थ अच्छी है इसकी। बैटरी हेल्थ 89% बैटरी हेल्थ है। 66 से इसकी साइकिल काउंट है। 1 जून 2024 को ये फर्स्ट यूज़ किया है। डिस्प्ले ओरिजिनल है, फेस आईडी वर्किंग है, प्रॉब्लम नहीं है कुछ भी। कैमरे वर्क करते हैं, कैमरे में डॉट नहीं है, कुछ भी नहीं है, वर्क करते सब। ठीक है, फेस आईडी वर्क करती है, कैमरे वर्क करते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है, और ये पीछे का ग्लास टूटा हुआ है। इसकी अब कंडीशन देख लो, रिंग की डेंट, हल्के फुल्के स्क्रैचेस हो सकते हैं। और साथ में इसका बॉक्स है, यूएसए का फ़ोन है, डुअल ई सिम है, फिजिकल सिम नहीं है, डुअल ई सिम फ़ोन है।